अरे क्या हो गया बच्चे लोगों, तुम क्यों रो रहे हो? तुम क्यों रहे हो? जल्दी जल्दी बताओ मेरे को, क्या हो गया तुमको? हमको खिलौने चाहिए, हमको खिलौने चाहिए। ओहो हो। और तुमको क्या चाहिए? मेरे को भी खिलौने चाहिए, मेरे को भी खिलौने चाहिए। ओहो हो। और तुमको क्या चाहिए? मेरे को एक टॉय चाहिए, मेरे को एक टॉय चाहिए। ओहो तो तुम इसलिए रो रहे हो तुम सारे बच्चे? चलो मैं तुम में से किसको लेके चलूंगा मार्केट? वैसे मैं मार्केट जा रहा हूँ, लेकिन मैं किसी एक बच्चे को लेके जाऊंगा और मैं उसके लिए टॉय लेके आऊंगा। चलो लोटस तुम मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें टॉयज दिलवा के लाता हूँ इन सब बच्चों के लिए। चलो आओ तुम मेरे साथ ट्रैक्टर में बैठ के चलो, मेरे साथ ट्रैक्टर में बैठ के चलो। आओ चलो, ये देखो अपना ट्रैक्टर यहाँ पे खड़ा हुआ है। वाह कितना अच्छा है और ये बहुत ही शानदार है। मैंने अभी नया ट्रैक्टर लिया है लोटस। अब तुम इसमें बैठ जाओ और हम जल्दी से निकलते हैं, ठीक है? ये देखो अपना ट्रैक्टर और ये हमारा लोटस इसमें बैठ गया। ओ माय गॉड, ये देखो लोटस कितना अच्छा लग रहा है। लोटस तुमको मजा आ रहा होगा। यस, आराम से बैठना। चलो अपने ट्रैक्टर को चलाते हैं। ये देखो हमारा ट्रैक्टर जा रहा है। वेरी गुड। ओ वाह, ओ ये क्या हुआ? ओ माय गॉड, ओ माय गॉड लोटस, ये देखो क्या हुआ। ओ माय गॉड, ये तो ट्रैक्टर फंस चुका है। लोटस हमको इसको बचाना होगा और अपने ट्रैक्टर से शायद इसकी मदद करनी पड़ेगी, नहीं तो ट्रेन इससे आके टकरा जाएगी। ओ माय गॉड, ट्रेन भी आ रही है। ओ ये देखो ट्रेन आ रही है। ओ नो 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 नो। ओ माय गॉड, ये देखो ट्रेन आ रही है, टक्कर होने वाली है। ओ नो, ओ शिट, ये देखो टक्कर हो गई। ओ माय गॉड, ट्रेन ने ट्रैक्टर को टक्कर मार दी है। ओ नो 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 नो, हमें मदद लेके आनी पड़ेगी, हमको इसको बचाना पड़ेगा, हमको इस ट्रैक्टर को निकालना पड़ेगा और उसके बाद हम अपने लोटस को बाजार भी लेके जाने वाले हैं। चलो इस ट्रैक्टर को बचाते हैं, चलो इस ट्रैक्टर को यहाँ से निकालते हैं। उससे पहले हम ट्रेन को रोक देते हैं। ट्रेन रुक जाओ, रुक जाओ, रुक जाओ। ट्रेन रुक गई है। ओ माय गॉड, ओ माय गॉड, ये टक्कर बहुत खतरनाक है, हमें अपने ट्रैक्टर की मदद करनी होगी। ये देखो हमारे पास कितनी सारी हेल्पिंग गाड़ियां हैं, इससे हम बिल्डिंग को तोड़ते हैं, इससे हम उस सामान को उठा लेते हैं। और ये देखो इससे रोड रोलर होता है, इससे रोड बनाई जाती है। और ये रही हमारी जेसीबी, ये देखो। और ये देखो अपना एरोप्लेन खड़ा हुआ है। वाह, और ये देखो ट्रक भी खड़े हुए हैं। ओ माय गॉड, ये देखो अपना मुंबई का ऑटो। चलो अपने जेसीबी को लेके चलते हैं, इस वाले को। चलो हम अपने जेसीबी को लेके चलते हैं, उसकी मदद करते हैं। चलो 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 चलो। वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड। ओ रोड पे आ जाओ। ओ ये देखो, चलो जेसीबी तुम आगे आ जाओ। वेरी गुड, ये देखो ट्रेन की टक्कर हो चुकी है। ओ माय गॉड, ये देखो जेसीबी, हमें इस ट्रैक्टर को निकालना है और फिर ट्रेन का रास्ता साफ करना है। चलो ट्रैक्टर को खींच दो। ओ वेरी गुड वेरी गुड। चलो चलो इसको खींचते हैं। चलो जेसीबी इस ट्रैक्टर को खींच लो। वेरी गुड। ओ माय गॉड, ये देखो जेसीबी ने ट्रैक्टर को यहाँ से निकाल दिया है। एक बार हम अपनी ट्रेन को चला के देखते हैं, अगर ये चढ़ी होगी तो ये निकल जाएगी आराम से। ओ वाह, हमारी ट्रेन चलने लग गई है। वेरी गुड वेरी गुड। चलो अपनी ट्रेन को रोकते हैं, उससे पहले इन सबको बाहर निकालते हैं। चलो जेसीबी इस ट्रैक्टर को बाहर निकालते हैं। वेरी गुड, इसको बाहर निकालते हैं। चलो इसको बाहर निकाल लो। वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड। ओ माय गॉड, ये देखो हमारा ट्रैक्टर आराम से बाहर आ गया। वेरी गुड, ये बहुत ज्यादा ही खतरनाक था। और जब तक अपनी ट्रेन रुकी हुई है, हम फटाफट अपने ट्रैक्टर को यहाँ से निकाल लेते हैं। चलो ट्रैक्टर तुम भी निकल चलो। वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड। ओ आराम से आराम से आराम से, लोटस ना गिर जाए। चलो ट्रैक्टर, वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड, आराम से पार कर लो, आराम से आराम से। वेरी गुड। ओ ये भी देखो, ये भी ट्रैक से पार हो गए हैं और अब हमारी ट्रेन चलने को तैयार है। चलो अपनी ट्रेन को चलाते हैं। चलो ट्रेन, वेरी गुड। ओ वाह वाह, ये देखो अपनी ट्रेन जा रही है। वेरी गुड। ओ ये देखो कितनी सुंदर ट्रेन हमारी। वेरी गुड, नाइस। अरे ये क्या, ये तो डायनासोर ने हमारी टैंक पे अटैक कर दिया है। ओ माय गॉड। ओ ये देखो यहाँ पे भी डायनासोर है। ओ नो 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 नो। ओ माय गॉड, दो मुंह वाला डायनासोर। ये देखो कितना खतरनाक है, इनको मारना पड़ेगा। चलो अपने स्पाइडरमैन को लेके आते हैं। हमारा स्पाइडरमैन, ये रहा हमारा स्पाइडरमैन। ओ माय गॉड स्पाइडरमैन, चलो तुम्हें मारना होगा डायनासोर को। अपनी बंदूक को ऑन कर लो। यस, रेंगना शुरू कर दो। अब तुम्हारी मौत आ चुकी है, तुम मर जाओगे। चलो चलो चलो, उठ जाओ, तुम उठ के मारो गोलियां। यस यस यस। ओ वेरी गुड। ओ वेरी गुड वेरी गुड। बस करो बस करो बस करो, इनको मारो, अब इनको मारो। ये देखो ये कितने खतरनाक है। हाँ, धीरे से धीरे से धीरे से धीरे से, चलो मारना चालू करो। वेरी गुड। ओ वेरी गुड। यस यस यस, मार दो वेरी गुड। बस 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 बस। थैंक यू स्पाइडरमैन, तुमने गोलियों से इनको मार दिया। ये देखो कितने खतरनाक थे। ओ माय गॉड, ये देखो ये कितने खतरनाक थे, कितने खतरनाक थे। चलो इनको लोड करते हैं। चलो इन मरे हुए डायनासोर को लोड करते हैं। चलो डायनासोर, चलो तुम भी इसमें आ जाओ। चलो, ये देखो कितने खतरनाक थे। ओ माय गॉड, ओ माय गॉड। चलो इस ट्रक को लेकर चलते हैं। ओ वेरी गुड वेरी गुड। चलो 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 चलो, दूसरे वाले डायनासोर को भी लेके आते हैं और उसको भी इस पे लोड करते हैं। चलो तुम इसमें लोड हो जाओ, कितने गंदे डायनासोर थे तुम। चलो चलो तुम भी इस पे आ जाओ, इस पे आ जाओ। वेरी गुड। चलो इस ट्रक को निकालते हैं यहाँ से। जाओ ट्रक, वेरी गुड वेरी गुड। ओ ये देखो, और ये देखो अपना एरोप्लेन कितना स्ट्रांग है, ये बहुत ही तेज स्पीड में चलता है। और ये देखो अपना ब्लू कलर का नया ट्रक आया है। चलो हम लोटस को लेके आते हैं, शायद उसको ये ट्रक पसंद आ जाए। चलो लोटस, ये देखो अपना लोटस आ गया। वाह, जेसीबी है बस। वाह, ये देखो अपना लोटस आया है और लोटस को ये सारे के सारे टॉयज चाहिए। ये देखो लोटस कितना शानदार है। ये देखो, ये मिट्टी उठाने का काम करता है। ये आराम से अपने इससे मिट्टी उठाकर इधर से उधर फेंक देता है। ये बहुत अच्छा है, ये तुम्हें पसंद आएगा। चलो इसको हम
यहाँ पे रख देते हैं। ये देखो लोटस, इससे रोड बनती है। ये देखो ऐसे चलता है ये, और इस रोलर से पूरी की पूरी रोड बन जाती है। ये बहुत भारी होता है। तुमको सारे के सारे टॉयज पसंद आ रहे हैं ना? ये देखो अपनी जेसीबी, वाओ। ये देखो लोटस, ये देखो इससे सारा सामान उठा लेते हैं और उसके बाद यहाँ पर जाकर इसको ऐसे ड्रॉप कर देते हैं। तुमको ये बहुत पसंद आएगा। चलो इसको भी खड़ा करते हैं। ये देखो लोटस, मुंबई का ऑटो, वाओ। ये भी लेके चलते हैं। इसमें तुम मायरा मिली। ओ तुम कहाँ गिर गए? ओ माय गॉड, तुम तो बार बार गिर जाते हो। मैं तुम्हें अगली बार से मार्केट लेके नहीं आऊंगा। इस ऑटो को भी ले चलते हैं। अगली बार से तुम इस ऑटो में आना। तुम बार बार ट्रैक्टर से नीचे गिर जाते हो। चलो ये 4 चीजों को हम ले लेते हैं और मैं दिखाता हूँ तुमको एक और चीज। चलो लोटस मेरे साथ। चलो लोटस, अरे यार तुम तो सो जाते हो लोटस बार बार। चलो उतर के नीचे बैठो, यहाँ पर बैठो आराम से। हम ट्रैक्टर को भी यहाँ पे साइड में खड़ा कर देते हैं। चलो ट्रैक्टर तुम यहाँ पे साइड में खड़े हो जाओ। और ये देखो अपने पास क्या है, डंपर। ओ माय गॉड, ये तो इसमें एंट मैन बैठा हुआ है। लोटस लोटस, ये देखो एंट मैन बैठा हुआ है। ओ माय गॉड, ये देखो एंट मैन कितना खतरनाक है। ओ माय गॉड, ये क्या है? ये तो मॉन्स्टर ट्रक है। ओ वाह, ये तो बहुत खतरनाक है। और ये देखो अपना हेलीकॉप्टर। चलो इसको चला कर देखते हैं। चलो इधर आ जाओ, इधर आ जाओ हेलीकॉप्टर। वेरी गुड वेरी गुड, चला के दिखाओ, चला के दिखाओ। ओ ये तो लोटस के ऊपर से निकल गया। वेरी गुड, ये तो बहुत ही स्ट्रांग है। चलो इसको यहाँ पे खड़ा कर देते हैं। लोटस, ये देखो तुमने पहली बार हेलीकॉप्टर देखा है। ओ माय गॉड, ये देखो ये कैप्टन अमेरिका। ओ ये भी बैठा हुआ। ओ भाई साहब, ये देखो कौन आ गया। ये तो थोर है। ये देखो ये सब गाड़ियों के ऊपर बैठे हुए हैं लोटस। ये कितने शानदार लग रहे हैं। तुमको ये सारे अपने घर लेके चलने हैं। वाह, ये देखो ये देखो, ये बहुत स्ट्रांग है। ये कैप्टन अमेरिका है। ये हर एक दुश्मन को मार देता है। ये बहुत पावरफुल है। इसको तुम अपने पास रख लो। यस, अपने पास लिटा लो। और ये देखो, ये भी बहुत खतरनाक है। वाह, और ये देखो थोर, थोर को भी लेके आते हैं। थोर, ओ माय गॉड, ये सारे के सारे सुपर हीरो तुम्हारे हो गए लोटस। वाह, ये देखो मॉन्स्टर ट्रैक्टर अपना कितना खतरनाक लग रहा है। इसको चला के देखते हैं। ओ इसको चला के देखते हैं। ओ ये देखो, ओ कहाँ जा रहे हो? रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, तुम यहाँ पर आ जाओ। ये देखो लोटस, अपने पास कितने सारे टॉयज हो गए। वाह, ये तो बहुत ही शानदार लग रहे हैं। वाह, मजा आने वाला है आज। तुम्हारे पास बहुत सारे टॉयज हो गए। वाह, वेरी गुड।